बनाना जब स्टार्ट करना है। हाँ, ये लगभग 2 मिनट 2 मिनट 1.5 मिनट में पूरा भी होना चाहिए। हाँ। अच्छा अब ये बताओ, ये पूरा ग्राउंड लेना है ऐसे आपको ना लेना? मेरा आपका थोड़ा सा पोजीशन लेना, जैसे ऊपर उठता हूँ तो नीचे आ जाना, नीचे ऊपर जाता हूँ तो ऊपर से ऐसे ठीक पूरी तरह। ठीक। हाँ, इधर आओ। क्या हो रहा भाई? अगर वीडियो होगा। चले एक बार। हाँ शुरू कर। रेडी रेडी।